दोस्तों मेरे हाथ में भी एक कफ सिरप है, लेकिन ये वो कफ सिरप नहीं है जिससे छिंदवाड़ा में 10 बच्चों की मौत हो गई है। इसका फॉर्मूला अलग है और जो छिंदवाड़ा में जिससे 10 बच्चों की मौत हुई है उसका ब्रांड नेम है कोल्ड्रिफ और उसका जो फॉर्मूला है पैरासीटामोल, फिनेल्फ्रिन और क्लोरफिनारमाइन, जो कि इसमें बिल्कुल नहीं है। तो आप अगर अब अपने बच्चे के लिए ओवर द काउंटर मेडिसिन कभी लेने जाएंगे मेडिकल पे, बहुत ही आम है कि किसी बच्चे को सर्दी जुकाम होता है, झटपट माँ बाप क्या करते हैं, मैं भी ये करता था कि पास के मेडिकल गए और उससे बोला कि भाई अच्छा सा कोई कफ सिरप देना। तो अब उसका फॉर्मूला आपको देख लेना है। ये फॉर्मूला अगर है, भले ही दूसरे ब्रांड का है, ये फॉर्मूला अगर है तो आपको नहीं लेना है। मैंने पहले भी बोला है कि आप अपने बच्चों को किसी अच्छे पीडियाट्रिशियन के पास ले जाइए जिसका पर्चा कम से कम 1000 या 500 रुपये का हो। अब तो वो भी अवेयर हो गए होंगे, हालांकि पता सबको होता है लेकिन कोई भी मानता नहीं है। अब वो भी वो चीज़ प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे जिसमें वो वाला जो है फॉर्मूला है जो कि इस वाले सिरप में है।